हरी चटनी, यही था आलू पराठा। मैं कैसे बनाई हूँ, क्योंकि ये आइडिया हमारे पति ने दिया। ये मैं आलू को भर कर बनाना चाहती थी। पति ने कहा कि मैंने दुकान में देखा है कि इसे दोनों मिक्स करके लोग बनाते हैं, आप तुम्हें ईजी भी हो जाएगा। तो मैं वैसे ही की। इसमें मैंने सारा जो भरते में मैंने डाला था, चाट मसाला और नमक सब, मतलब अजवाइन सब डाल दी थी। फिर मैं वही आइडिया जो पति ने बताया था, वही आइडिया मैं करके बना दिया। तो बन गया मेरा ईजी, क्योंकि हमारे बच्चे को स्कूल जाना था और स्कूल लेके जाना था पराठा चटनी। तो मेरे को पराठा चटनी और चाय यही मैं खाई हूँ, और दवा खाई हूँ। दवा तो मेरा बहुत ज़्यादा हो गया है, क्योंकि अगर मीठा खाऊंगी तो मेरे को खांसी रुकने का नाम नहीं ले रहा है। तो मैं खा के चाय पी के दवाई खा ली।